हेलो स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू द नेक्स्ट क्लास ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। और हम लोग क्या पढ़ रहे थे? वॉवल साउंड्स, राइट। ये जो वॉवल्स होते हैं ये किस तरह का साउंड क्रिएट करते हैं, ठीक है। जितने भी वॉवल्स हैं, ओके, ए ई आई ओ एंड यू। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं यू। यू जो होता है ना, यू वॉवल जब स्पेलिंग्स में आता है तो किस तरह का साउंड होता है इसका, ठीक है। कब शॉर्ट साउंड होता है और कब लॉन्ग साउंड होता है, इसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले तो एक जनरल सा आइडिया दे दूं आपको कि जो यू है ना, यू का शॉर्ट साउंड, अगर पिछली वीडियोस आपने ध्यान से देखी होगी, आपने ध्यान दिया होगा, तो पहली वाली वीडियो में मैंने बता दिया था कि जो यू होता है, यू का साउंड थोड़ा सा है ना, जो इसका शॉर्ट साउंड है वो की तरह है। जैसे को प्रोनाउंस करते हो ना, से अनार, वो वाला ठीक उसी तरह से। कैसे? देखिएगा, यू एन अन, यू एन अन। तो अगर यू एन अन है तो फिर एस यू एन सन, एफ यू एन फन, बी यू एन बन, ओके, यू एम अम, एम से म होता है तो यू एम अम, एस यू एम सम, एच यू एम हम, जी यू एम गम। इज दैट क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। यू जी, जी से होता है ग, तो यू और जी मिलाकर हो गया अग, ठीक है, ग, अग। तो एम यू जी मग, जे यू जी जग, और टी यू जी टग, है ना। अब मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी इसलिए बता बता रहा हूँ क्योंकि आई होप कि पिछले वीडियोस आपने जो देखे हैं और उसके बाद आपने रीडिंग भी की होगी, तो आई होप कि आप लोग जो जनरल साउंड्स हैं वो तो अब सीख ही गए होगे, बोलने लगे होगे। लाइक एम है तो म होगा, जे है तो ज होगा, एल है तो ल होगा, या टी है तो ट होगा, ठीक है। ओके, नाउ यूपी अप, है ना, यूपी अप, अप होता है ना, अप यानी ऊपर, डाउन, नीचे, ठीक। तो सी यूपी कप, पी यूपी पप, एस यूपी सप, है ना, ठीक है। फिर इसी तरह यू बी अब, सी यू बी कब, एस यू बी सब, पी यू बी पब, राइट। फिर आ जाते हैं यू टी पे। तो सी यू टी कट, एच यू टी हट, बी यू टी बट, ठीक है। अच्छा, ये अलग से मैंने सर्कल कर करके लिखा हुआ है पी यू टी। ये एक्चुअली पी यू टी ऐसा वर्ड है, ये थोड़ा सा सबसे अलग है। होता है ना, कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, मैंने बताया था। तो पी यू टी को पट नहीं पढ़ते, पी यू टी को पढ़ते हैं पुट, है ना। पुट बिल्कुल छोटा ऊ जैसा साउंड करता है, पुट, ठीक है। अब आ जाते हैं बच्चों, जो यू जो वॉवल है हमारा, उसका लॉन्ग साउंड कैसे क्रिएट होता है। तो मोस्टली जो मैजिकल ई है ना, मैजिकल ई के बारे में जो हम लोगों ने बात की थी, तो मैजिकल ई जो क्या है ना, क्या करता है वो, उससे पहले आने वाले वॉवल का साउंड लॉन्ग कर देता है। इज दैट क्लियर? ओके, सो यू एन तो अन था, तो यू एन ई क्या हो जाएगा? यू का लॉन्ग साउंड पहले तो बताइए जरा, क्या होता है यू का लॉन्ग साउंड, है ना। अगर याद होगा तो आप बता पाओगे कि भाई, अ, जिस वॉवल को, कोई भी वॉवेल हो, उसे हम जिस तरह से बुलाते हैं, उसे जिस तरह से पुकारते हैं, ठीक वही उसका लॉन्ग साउंड होता है, राइट। तो इस हिसाब से यू का लॉन्ग साउंड क्या हुआ? यू, याद है ना, यू। जैसा जिस तरह से ई डब्ल्यू साउंड करता है ना, ई डब्ल्यू, ई डब्ल्यू कैसा साउंड करता है? यू जैसा साउंड करता है। अभी जब ई के वॉवल साउंड पढ़ाए थे तो उसमें मैंने बताया था, अगर नहीं देखा है तो वो वीडियो एक बार दोबारा से चेक कर लेना, ठीक है। ई डब्ल्यू से यू होता है ना, सो यू एन ई, यून, यू एन ई, यून। सो टी यू एन ई, ट्यून, जे यू एन ई, ज्यून। वैसे मोस्टली होता क्या है ना, कि मैंने बताया था इंडियन एक्सेंट,
हम लोग जो इंग्लिश वर्ड्स हैं उनको थोड़ा सा देसी अंदाज में पढ़ते हैं, यूँ कहूँ कि देसी अंदाज, ठीक है, ये वर्ड सही होगा। जैसे ये JUNE आप देख पा रहे हो, एक मंथ नेम है, राइट, ये एक मंथ नेम है। तो इसको नॉर्मली क्या पढ़ते हो आप लोग, जून, कुछ इस तरह से, जून, ज पे ऊ की मात्रा और न, है ना, यानी ज का साउंड, फिर ऊ का साउंड और न, है ना, तब मिला करके क्या बनता है, जून। लेकिन जो असली जो प्रोनाउंसिएशन है, जो असल प्रोनाउंसिएशन होता है यू का, जो लॉन्ग है, वो, मैं ये नहीं कह रहा कि ऊ होता ही नहीं है, होता है, ऊ करके भी प्रोनाउंसिएशन होता है, लेकिन कहीं कहीं पर यू जो होता है ना, तो यू भी बोलने की प्रैक्टिस करें आप लोग, लाइक TUNE ट्यून, JUNE ज्यून, DUNE ड्यून, राइट, DUNE ड्यून। फिर UTE क्या हो जाएगा, यूट, यूट, लाइक CUTE क्यूट, MUTE म्यूट, JUTE ज्यूट। नॉर्मली क्या बोलते हैं, जूट बोलते हैं, पता होगा ना, जूट। जिसे जिसे मालूम है जूट क्या होता है, तो वो कमेंट बॉक्स में बताएं ज़रूर, ठीक है, वीडियो पॉज करें, जाएं और बताएं मुझे जूट क्या चीज़ है, ठीक है, ओके। तो अगर और जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं, जूट एक तरह का फाइबर होता है, नहीं, फाइबर, पता हो, जैसे कॉटन होता है, सिल्क होता है, उसी तरह से जूट भी होता है, नहीं, साइंस में पढ़ा होगा। फिर UI, UI, UI अलग अलग साउंड होते हैं इसमें, ठीक है, अलग अलग साउंड होते हैं। और जैसा कि देखो मैं पहले भी कह चुका हूँ, अभी मैं बहुत डिटेल में चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, पहले मैं चीज़ें बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। पहले आप सिंपली जो जनरल से साउंड होते हैं वो एक बार समझ जाइएगा, फिर उसके बाद इनसे रिलेटेड जितनी भी टेक्निकल चीज़ें हैं वो बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और भी साउंड्स होते हैं, ढेर सारे वर्ड्स आपको दूंगा मैं, ठीक है, ढेर सारी प्रैक्टिस करो, ओके। फिलहाल UI, अच्छा, अब FRUIT, ये वर्ड जाना पहचाना सा है, नहीं, फ्रूट, राइट, फ्रूट, वेल जनरली फ्रूट करके ही हम लोग प्रोनाउंस करते हैं, बल्कि होना ये चाहिए फ्रूट, फ्रूट। अगर कर सकते हो तो करो, अदरवाइज फ्रूट, इट्स ओके, ठीक है। इंडियन एक्सेंट भी एक चीज़ है ना, ज़रूरी नहीं है कि हम अमेरिकन कल्चर को ही फॉलो करें या ब्रिटिश कल्चर को ही फॉलो करें, हमारा इंडियन एक्सेंट भी ठीक है, ओके। हाँ, लेकिन कोशिश करो, अगर कर सकते हो तो, नहीं कर पा रहे हो तो इट्स ओके, तुम्हारा इंडियन एक्सेंट में इंग्लिश बोलो, चलेगा, ठीक है। अब JUICE, ज्यूस, ज्यूस, राइट। तो इनमें आपने क्या साउंड देखा, यू, यू वाला साउंड आपने महसूस किया, यू, चलो यू नहीं, ऊ सही, ठीक, लेकिन यहां पर थोड़ा सा डिफरेंट है, ये वर्ड डिफरेंट है और ये वर्ड डिफरेंट है, ये मैंने इसलिए लिखे हैं ताकि आपको बता सकूं कि UI के साउंड में और भी वैरायटीज हैं। तो QUITE, QUITE, यहां पर वैरायटी क्यों आ रही है, आपको वजह बता दूं। अगर आपको याद है, चलो नहीं भी याद है तो आप अब देख लो कि बेटा Q के साथ में U हमेशा आता है, Q कभी अकेला नहीं लिखा जाता, है ना, Q कभी अकेला नहीं होता, Q के साथ में U आता ही है। तो बेटा ये जो वर्ड लिखा है ना, QUITE, यहां पर U का कोई साउंड नहीं होगा, नो साउंड। अब वो साउंड क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहां पर जो U लगा हुआ है वो एक वॉवेल की तरह नहीं आया है, वो तो बस Q का सपोर्ट करने के लिए आया है, क्योंकि जब Q के साथ U आता है तो वो साउंड करता है क्व, है ना, QU साउंड्स लाइक क्व, क्व, ठीक है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा यही साउंड होता है, बदलता है, बट मोस्ट ऑफ द केसेस इट साउंड्स लाइक क्व। तो अब अगर ये दोनों पूरा एक ही साउंड है तो फिर आई से रीड करना पड़ेगा ना, वॉवेल साउंड तो फिर आई से आएगा, तो QU से हो गया क्व और ITE आइट, इसलिए
इसको पढ़ते हैं क्वाइट, क्वाइट। तो बेसिकली यहां पर यू का साउंड है ही नहीं। अब इसको मैंने यू के साउंड में लिखा इसलिए है ताकि आप जान सको कि यहां पर यू तो लिखा हुआ है लेकिन यू का कोई साउंड नहीं है। क्यों नहीं है? उसका रीजन ये कि यू जो है यहां पर एज ए वॉवेल नहीं बल्कि क्यू के साथ में सपोर्ट में यूज किया जाता है। ठीक है, हाँ ये थोड़ा सा डिफरेंट है। आर यू आई एन, यहां पर यू का साउंड है और बिल्कुल उ, हल्का सा जो उ होता है ना वो वाला। आर यू आई एन, रुइन, रुइन। आर यू आई एन, रुइन। आर यू से रु, आई एन से इन मिला दिया, रुइन। ठीक, अगला साउंड है यू ई। तो सी यू ई क्यू। देखो यू के साथ ई आ रहा है तो यू, यू वाला साउंड है। सी यू ई क्यू, डी यू ई ड्यू, बी एल यू ई ब्लू, टी आर यू ई ट्रू। नॉर्मली हम लोग ट्रू बोलते हैं ना, ट्रू, ट्रू एंड फॉल्स। तो ट्रू बोलते हो तो भी सही है बट कोशिश करो अगर ट्रू बोल सकते हो तो। ठीक है, फिर आ जाते हैं यू ए पे। ठीक है, यू ए। तो यू ए की अगर बात करें तो देखना डी यू ए एल, डी यू ए एल। अब इसका साउंड पता है कैसा आ रहा है? इसका साउंड यू की तरह नहीं आता। मतलब सिर्फ यू नहीं आता, यू के साथ में अ का साउंड भी मिक्स होता है। मतलब आप समझिएगा, फिर से कह रहा हूं, जब यू ए आ रहा है तो यू और अ, यू और अ, समझ रहे हो? यू और अ किस तरह से पढ़ना है इसकी ट्रिक बताता हूं मैं। देखिए डी यू को पढ़िए, क्या पढ़ेंगे? ड्यू। और ए एल को अल, ड्यूअल, ड्यूअल, क्या? ड्यूअल, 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 ड्यूअल। ठीक है, रिच्युअल, रिच्युअल, रिच्युअल। ठीक है, रिच्युअल। ओके, लेकिन इन दोनों स्पेलिंग्स में, इन दोनों वर्ड्स में थोड़ा सा डिफरेंस है यू ए के साउंड में। क्या डिफरेंस है वो देखिए। फिर से वही बात, ई क्यू यू लिखा हुआ है ना, क्यू यू, आप देख पा रहे होगे, क्यू और यू। तो बेटा क्यू और यू तो फिर मिला करके क्व होता है ना, ई, ई, ई क्व, और ए एल से अल, इक्वल। डिफरेंट साउंड हुआ। हम्म, यहां पर पे देखिए क्या है कि यू स्टार्टिंग में है ना, यू स्टार्टिंग में है और यू के बाद लिखा हुआ है एस, है ना। तो बच्चों अगर यू एस, सिर्फ यू एस लिखा हो कहीं पर तो उसे अस पढ़ते हैं, है ना। या मैं कहता हूं अगर इसके आगे हम बी भी लगा देंगे तो बी यू एस बस हो जाएगा। लेकिन यहां पर यू साउंड करता है ऊ की तरह से। एक्चुअली ऊ, यू नहीं, यहां तो ऊ, सॉरी ऊ कह रहा हूं यू। ठीक है, यू नहीं, यू, सिर्फ यू। यूजुअल, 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 यूजुअल। ठीक है, ज और यू से उ, यूजुअल, यूजुअल। ओके, ठीक है। देखिए जो जिन चीजों में आपको डाउट हो, जो चीजें आपको थोड़ा कम समझ आए, इट्स ओके, कोई दिक्कत नहीं है, उनको थोड़ा सा साइड में कर दो। जो चीजें आ रही हैं पहले उन पर ध्यान दो। हम्म, क्योंकि जो इस तरह की जो स्पेशल कुछ साउंड होते हैं वो मैं इन्हीं में ऐड कर देता हूं। इनके बारे में बाद में डिटेल में डिस्क्रिप्शन दूंगा, सो डोंट वरी। ठीक है, अब देख लेते हैं कुछ डिफरेंट, ये वाले भी डिफरेंट हैं। अब जैसे यहां पर देखो यूएन से होता तो अन है ना, लेकिन इस स्पेलिंग में यूएन से अन नहीं है, यू का साउंड यू ही है। तो क्या पढ़ेंगे? यूनिटी, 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 यूनी, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म, है ना।
यूटेंसिल्स, यूटेंसिल्स है ना, यूटेंसिल्स। यहां पर देखना, ह्यू, ह्यू, एच यू से ह्यू, ह्यू MAN, वैसे तो मैन होता है लेकिन यहां पर मैन नहीं पढ़ेंगे, मन पढ़ेंगे, ह्यूमन, ह्यूमन, ठीक है, ह्यूमन। स्ट्यू, स्ट्यू STU, स्ट्यू, और DENT, डेंट, स्टूडेंट। आप स्टूडेंट बोलते हो कोई दिक्कत नहीं, पर बोल सको तो स्टूडेंट, ठीक है, स्टूडेंट। FU, फ्यू, और TURE, चर, फ्यूचर, फ्यूचर। चलिए यहां पर आपको एक टिप दे देता हूं कि TURE अगर कहीं पर लिखा हो किसी भी वर्ड में एंड में, तो उसका प्रोनाउंसिएशन होता है चर, चर, ठीक है, क्या होता है, चर। सो FU से फ्यू और TURE चर, फ्यूचर, ठीक है, क्लियर है, ओके। सो आई गेस आप लोगों को यू, जो वॉवेल यू है, इसका शॉर्ट साउंड कैसा होता है, लॉन्ग साउंड कैसा होता है, इसमें कितने वेरिएशंस हैं, थोड़ा बहुत आपको आइडिया मिल गया होगा, ठीक है, ओके। सो एज अ होमवर्क वही पुराना, ठीक है, 20 वर्ड शॉर्ट और 20 वर्ड लॉन्ग, तो 20 वर्ड शॉर्ट और लॉन्ग साउंड के आप लोग करिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेकर के आपके साथ। अब वो नया क्या होगा, या आप अगले वीडियो में ही देखिएगा, अभी नहीं बताऊंगा, ओके, गुड बाय।